किसान बाईयों का NVT में बहुत वो धन्यवाद आज हम किसान बाईयों को NVT पैडी मल्टिक रोप में चने की सैटिंग कैसे करनी है इसके बारे में हम बताएंगे आपका नाम बोल गया सरमेजरा संदीप यह इसका ड्रम खोलो आप तो इसका ड्रम खोलने के बाद में आपने क्या करना है जब आपने चना छोटे वाला चना बारीक चना निकालना है तो इसके अंदर सवा दो सुत का ड्रम जाल और इस सैट में तीन सुत का ड्रम जाल डाले एक नमबर पे सवादो सुत का ड्रम जाल दूसरी सैड में तीन सुत का ड्रम जाल यानि एक नमबर पे त्यातर सरिया और दूसरे नमबर में 63 सरिय का ड्रम जाल इसके अंदर डलेगा बारीक चने के अंदर और उसके बाद में जब चना थोड़ा बहुत गिला है तो इसकी हाफ प्लेट वो निकाल दीजिए जरा निकाल के बताओ संदीप इस प्लेट को है आपके यह इस पीस को बाहर निकालना आपने और बाकी यह पूरी प्लेट को टाइट कर दे और कंपनी द्वारा यह आपको बलेट साथ में दिये हुए है हर थ्रेसर के डिलर से आपको मिल जाएंगे साथ में यह कंपनी से थ्रेसर लिया कंपनी से भी दिये जाएंगे यह पूरे के पूरे जो है बलेट इसके अंदर लगा लेने है और इसके बाद में आपने वो ड्रम जाल का आपको बताई दिया बारीक चने के अंदर सवा दो सूथ का इस सैड में तीन सूथ का ड्रम जाल डालके और टैक्टर वाली सैड से दो चोक पलेट दो तलवार छोड़ करके तीसरी और चोथी तलवार को बार निकाल देना आपने और इसमें ये चने की सैटिंग है पूरे का पूरा चना एकदम बहुत बढ़ी है निकलेगा और इसके बाद में तीसरा जो है इसके अंदर आपने क्या करना है जब मटर निकालने है जो सेम चने की सेटिंग है उसी सेटिंग से ही इसमें मटर निकलेंगे मटर के अंदर क्या है पहले नमबर पे तीन सुत का ड्रम जाल दूसरे नमबर पे साड़े तीन सुत का ड्रम जाल और अगर मटर ज़्यादा पका हुए है थोड़ा सा राणा सहज में बड़ा है तो पहले नमबर प Everything तीश शूत का ड्रम जाल और दूसरे नमबर पर चार सूत का ड्रम जाल याई यह मान के चलोकी तीसे नमबर पर 57 सरीया और चोथे नमबर पर 51 त्यादा ड्रम जाल डाल करक के दो तलवारें छोड़ करके तीसरी दोनों तलवारें बाहर निकाल लेनी है और पंख्य की हवापने तेज करके और नीचे चलने में भी जाली वह है मत्र वाली बड़े वाली डाल देनी है और आगे जी आपको बताया ही हुआ है जैसे यह वाला सिस्टम है यह इसके अंदर पैड़े के अंदर जो ड्रम के साथ अटैच्मेंट है इसके यह नीचे प्लेट आपने बाहर निकाल लेनी है और जो है कोई भी दाना अगर पंख्य के अंदर चला जाए तो वह आगे जाने की विजाए इसके अंदर ही जो चला जाएगा